अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हो आप सब। तो जी गाइस, ये जो हमारा चिक है ना, इसको गर्दन के अंदर आ गई है मौज। तो इसको बहुत ज़्यादा इशू हो रहा है पानी पीने के अंदर भी और खाना खाने के अंदर भी। आज थोड़ा सा बेटर है, बट पूरे इसने 3 दिन पानी बिल्कुल भी नहीं पिया खुद से। मैं खुद अपने हाथ से इसको पिलाया पिलाया करता था। बाकी जो हमारे 4 चिक्स हैं ना, वो माशाल्लाह बिल्कुल हेल्दी हैं और अल्हम्दुलिल्लाह अपनी माँ के साथ घूम रहे हैं। और मिट्टी के अंदर ये देखिए उनकी माँ और ये नहा रहे हैं। बाकी ये अपने बच्चों की बहुत अच्छी तरीके से प्रोटेक्शन कर रही है। जो भी आता है उसको डराकर भगाती है। बाकी इसके बच्चे ये रहे, बस इसके लिए आप प्रे कीजिएगा ताकि ये जल्द अज जल्द सेहतयाब हो जाए।